कुत्ते सिर्फ ब्लैक एंड वाइट में ही नहीं देखते। बहुत लोगों को लगता है कि कुत्ते सिर्फ ब्लैक एंड वाइट में चीज़ें देखते हैं, लेकिन ये सच नहीं है। असल में कुत्तों की आंखों में दो तरह के कलर सेंसिंग कोन होते हैं, जिससे वो नीला और पीला रंग देख सकते हैं। इसीलिए कुत्तों की नज़र को डाइक्रोमैटिक विजन कहा जाता है, यानी वो इंसानों की तरह सारे रंग नहीं देख सकते। लाल और हरे रंग उन्हें धुंधले या ग्रे जैसे दिखते हैं। तो अगली बार जब आप अपने डॉगी के लिए टॉय खरीदें तो नीला या पीला चुनिए, वही उसे सबसे ज्यादा दिखाई